पावर नहीं किया हवा का चीज नहीं है। तो पावर है, रस्सी में मत बंधा हुआ है ना, खोल लेंगे तो खाना इधर उधर चल जाए। ये है फंस गई। फंस गया। खोल के चला, चला ना खोल के, वापस तो कर ही लेगा ना, घुमा लेगा ना। सूता और रहता है रस्सी। वो जो रहता ना वो वाला प्रोपेलर, तो वो सही रहता। एक साइड नहीं हो रहा सर, पर हो रहा है इधर नहीं हो रहा। कार है घुराना। जाली साइंटिस्ट है ना। रस्सी है ना, टना जा रहा है कुछ कैसे जाएगा। कितना दूर तक इसका डिस्टेंस है? ऊपर चला जाएगा। खोल दे, खोल दे, खोल दे। खोल दे, एक्सपीरियंस तो करना पड़ेगा, वरना फिर एक्सपेरिमेंट का फ़ायदा क्या है ना। घुमा दे रहे को। मछली है पन्नी क्या? पन्नी फंसा कुछ, यही तो प्रॉब्लम करता है ना, इसीलिए नहीं खोलते। क्या मालूम है, ग्लास है। आराम से आराम से आराम से। पूरा मत दुखाएगा। ले जरा